तकवीनी निज़ाम में अब खिलाफत का ज़माना ख़त्म हो चुका था अलखिलाफतल सन तो साढ़े उनतीस साल अली तक और छः महीने हज़रत इमाम हसन तक तीस बरसमकुन मुल्कन वरहमा सम यकून मुल्कन आबूबा तो आपने फ़रमाया मेरे बाद ख़िलाफत तीस साल है फिर बादशाहत होगी रहमत वाली अहम माविया की बादशाहत की तरफ इशारा और फिर उसके बाद मुल्क होगा कुत्ते की तरह काट खाने वाला बादशाहत सहाबा में किसी का बादशाह होना भी ज़रूरी था बहुत ज़रूरी था क्यों कि बाद में आने वाली जो बादशाह हैं अगर वो किसी को नमूना बना के चलना चाहें तो असहाबी का नजूम के लिहाज से वो उमर उस्मान का क्या इतवा तो नहीं कर सकते थे तो हाँ बड़ी पुरानी बात याद आई जो मैंने कहा उस पर मुझे एक वाक़ याद आ गया मामू रशीद जब खलीफा बना तो उसने कहा अबू बकर खिलाफत कैसे करते थे कह कर ये तो मेरे बस में नहीं है का उमर कैसे करते थे ऐसे करते थे कहा ये भी मेरे बस में नहीं का ओसमान कैसे करते थे कहा ये करते थे कहा बाबा ये भी मैं नहीं कर सकता अली कैसे करते थे कहा ऐसे करते थे कहा बाबा ये मेरे बस में नहीं फिर कहने लगा मुआविया कैसे करते थे कहा वो ऐसे करते थे कहा ये तो मैं भी कर लूँगा पहले तो मुस्लिम की हदीस है डबल सिक्स आप ने फरमाया कि मेरा वजूद मेरे सहाबा के लिए हिफाजत का बायस है जब अल्लाह ताला मुझे उठा लेगा उन पे वो फितने टूट पड़ेंगे जो मेरी शख्सियत की वजह से रुके हुए हैं जैसा कि सतारे आसमान की हिफाजत का बायस है यानी जब सतारे टूटेंगे फिर आसमान भी टूटेगा यानी क़यामत के दिन और मेरे सहाबा मेरी उम्मत के लिए हिफाजत का बायस है जब मेरे सहाबा को मौत आ जाएगी तो मेरी उम्मत पे फितने टूट पड़ेंगे तो नबील इस्लाम की वफात के बाद फितने क्या टूटे बुखारी मुस्लिम में मौजूद है मैं मदीना शरीफ में आपने फरमाया मैं अंसार के घरों पर बारिश की तरह फितने नाजल होते हुए देख रहा हूं यह मुस्लिम की हदीस सिक्स फोर डबल सिक्स मैंने बयान की मुसरद आहमद में अदीस है इंटरनेशनल के मुताबिक जल्द फोर पेज टू सेवन थ्री वन एट फोर थ्री जीरो मकबत शामला के मुताबिक नुमान इबन बशीर कहते हैं कि हुजैफ़ा इबन यमान जो रजदार रसूल थे उनने मुझे हुक्मरानों से मुतालिक नबी इस्लाम का खुतबा इर्शा फरमाया कि आप ने फरमाया तुम में नबूत बाकी रहेगी जब तक अल्लाह चाहेगा फिर अल्लाह तला नबूत को उठा लेगा उसके बाद खिलाफत अला अलामिन हाजिन नबूआ कायम होगी वो भी बाकी रहेगी जब तक अल्लाह तला चाहेगा फिर अल्लाह उसको भी उठा लेगा उसके बाद मुल्क ना बन और डॉक्टर सरार साहब यूं करके कहते थे काट खाने वाली मलूकियत वो रहेगी जब तक अल्लाह ताला चाहेगा फिर अल्लाह ताला उसको भी उठा लेगा फिर जाबिर तुम पर आ जाएंगे फिर अल्लाह ताला उनको भी उठा लेगा जब तक वो चाहेंगे वो रहेंगे यानी ये कलोनियन पावर्स आई कहीं पे फ्रेंच आ गए कहीं पे जो है वो ब्रिटिश आ गए उसके बाद फिर दोबारा नबूवत की तर्ज पर खिलाफत कायम होगी यानी इमाम मोहम्मद महदी अलैहि सलाम की खिलाफत इमाम महदी के ऊपर भी मेरा बी लेक्चर आप देख लें इसी का एक तरीक सही मुसरद आमद में है टू वन नाइन सेवन तरीक उसमें अल्फाज हैं कि हज़रत सफीना ने मुझसे हदीस बयान की सैदना सईद बिन जौहमान कहते हैं कि नबीलाम ने फरमाया कि मेरे बाद खिलाफत तीस साल तक रहेगी उसके बाद मलूकियत हो जाएगी ठीक हो गया जी यही हदीस सुन सई अल के अंदर है शेख अलबानी शेख ज़ुबैरली जई शेख और नौत शेख गुलाम मुस्त जहीर सब इसको सही कहते हैं

जब हमने सईदना अबू बकर सईदना और अली की खिलाफत को जमा किया तो हमने तीस साल पाए इसी का एक तरीक सुन में है। 4, 6, 4, 6। उसमें है की पे खिलाफत तीस साल फिर अल्लाह तला जिसे चाहेगा हुत अता फरमाएगा फिर सईद ताबी कहते हैं सफीना ने मुझसे कहा गिन अबू बकर के दो साल उमर के दस साल लॉज ब्रेकअप भी आ गया इंजीनियरिंग मैके ब्रेकअप कहते हैं गिन अबू बकर के दो साल

बनु जरका कहते हैं नीली आंखों वाले खतरनाक बिल्ली बनु भैया की पीठ से झूठ निकला है जो अली को खलीफा नहीं कहते कितने सख्त अल्फाज थे सफीना, था। ये सारी सफीना से आजाद करता गुलाम वाक कर बला के बाद फोत हुए मैंने एक लेक्चर में कहा था पहले फोत हुए लेकिन बाद तहकी हिजरीज के अंदर यह फोत हुए अच्छा यही हदीस तिरमजी में भी है ट्रिपल टू सिक्स सईदा सफीना कहते हैं मेरी उम्मत में नबी इस्लाम फरमाया खिलाफत तीस साल रहेगी फिर उसके बादशाह हो जाएगी फिर अजर सफीना ने कहा अबू बकर उमर ऊस्मान अली की खिलाफत को शुमार करो ये पूरे तीस साल बनेंगे सही ताबी कहते हैं मैंने कहा कि बनू मैया के लोग तो कहते हैं कि खिलाफत उनमें है एक गरीब व तो बदतमीज अजरत अली तो खलीफा मानना ही नहीं ने हो

उसमें पता के अल्फाज है वो यही कहते हैं ना कि भाई अबू बकर की खिलाफ पूछता है, कि फिर की गुमत क्या है। तो अजर सफीना ने कहा कि वो मुसलमानों के बादशाहों में से पहले बादशाह थे वलीफा राशन नहीं थे बादशाह थे अजर सफीना खुद कह रहे हैं तो ये काट खाने वाली मलूकियत नबील इस्लाम ने कहा अजर सर थे बादशाह